हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे हमारे सामने एक मिनी टेबल फैन रखा हुआ है। देखिए इस टाइप का जो टेबल फैन आता है, देखिए यहाँ पर। और ये वाले भी टेबल फैन सेम इसी कंडीशन की आता है। देखिए यहाँ पर ये वाले टेबल फैन की प्रॉब्लम आता है। देखिए यहाँ पर फैन को ऑन करने के बाद सिर्फ फैन से हमारा हामिंग साउंड नहीं निकलता है, ऐसे ऐसे पंखा घूरता है, लेकिन हमारा जो पंखा है वो हमारा रन नहीं करता है। क्यों ऐसे प्रॉब्लम आता है, तो मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे बता दूँ। देखिए यहाँ पर, देखिए मेरा भी ये जो टेबल फ़ैन है ये हमारा ऐसा कर रहा है, मतलब यहाँ पे हमारा सिर्फ हमिंग साउंड ही निकल रहा है। फ़ैन स्टार्ट करने के बाद हमारा जो फ़ैन है वो हमारा घूम नहीं रहा है। तो मैं इसको ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर मैंने इसके पंखा को निकाला। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे ऑयल डाला, देखिए यहाँ पर। और इसमें देखिए यहाँ पर 4 स्क्रू लगा होता है। यहाँ पर एक नट बोल्ट की मदद से 4 स्क्रू लगा होता है। पहले आप यहाँ पर देख लेना, यहाँ पर जो स्क्रू लगा हुआ है ये हमारा बहुत ही ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर शाफ्ट जो है वो हमारा ऐसे घूमना चाहिए। कई बार ऐसा होता है, देखिए ये वाला स्क्रू बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है, ये वाला टाइट होता है, लेकिन ये हमारा लूज़ होता है। तो आपको देख के यहाँ पर चारों स्क्रू को मिला के टाइट करना। इसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। देखिए मैंने ऐसा करने के बाद जो हमारा पंखा है वो हमारा बिल्कुल अच्छे से घूम रहा है। तो मैं आप लोगों को दिखाऊँगा। देखिए तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने स्क्रू स्क्रू को टाइट नहीं किया, इसके कारण से ये हमारा ऐसे कर रहा है। तो मैं इसको पूरा फिटिंग करके आप लोगों को दिखाऊंगा हमारा जो प्रॉब्लम ये सॉल्व हुआ या फिर नहीं। तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, आप वीडियो में बने रहिए।